और वीडियो बना के आ भी जाता हूँ और रात भर से एडिटिंग करता हूँ। और एक 30 सेकंड की रील्स एडिटिंग करने में जितना टाइम लगता है, जितनी प्रॉब्लम आती है ना, वो तो यार वीडियो क्रिएटर को ही पता चलता होगा। और फिर दोस्तों एडिटिंग करने के बाद जब उसे सुबह पोस्ट करता हूँ, 24 घंटे वेट करने के बाद देखता हूँ कि यार लोगों ने मेरी वीडियो कितने लोगों ने देखा है। वही यार 150 व्यूज आते हैं, 2-4 लाइक।